पाकिस्तान का एक जवान छुट्टियों में जहाज से अपने घर लौट रहा था। जहाज समुद्र के बीचों बीच था और सभी यात्री सफर का मजा ले रहे थे। तभी अचानक जहाज में गैस लीक हो गई और एक जोरदार धमाका हुआ। जहाज का कंट्रोल सिस्टम फेल हो गया। कैप्टन ने हालात को समझते हुए ऐलान किया कि जहाज तभी दोबारा चालू हो सकता है जब कोई पानी में जाकर इसका प्रोपेलर मैन्युअली घुमाए। सभी यात्री डर के मारे रोने लगे। तभी जवान ने फौरन डेक की रेलिंग से समुद्र में छलांग लगा दी और पूरी ताकत से प्रोपेलर घुमाना शुरू किया। कुछ ही मिनटों में जहाज की मशीनें फिर से चालू हो गईं और सबकी जान बच गई। लेकिन किसी ने जवान को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।